जी, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त अब आप खैर-ओ-आफ़ियत से होंगे और जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ़्ज़ ईमान में होंगे। मेरा नाम मोहम्मद ज़ुबैर है, ज़ुबैर गोट फार्म और पंजाब गोट फार्म से मुख़ातब हूँ। मेरा भाई आज अल्हम्दुलिल्लाह से आप दोस्तों के लिए स्पेशल ऑफ़र लेकर आया हूँ मेरा भाई। आज मेरा भाई 16 अक्टूबर है, बरोज़ सोमवार का दिन है मेरा भाई आज। मेरा भाई आज अल्हम्दुलिल्लाह से आज की स्पेशल वीडियो उन भाइयों के लिए जो काफ़ी सारे कमेंट्स और मैसेज कर रहे थे कि यार राजनपुरी जो है ना पट्ठे दिखाएँ या बकरियाँ दिखाएँ मेरा भाई। इनमें मेरा भाई कन्फर्म है अभी डेढ़-डेढ़, 2-2, 3-3 महीने की मेरा भाई कोई गब्बन भी है, कोई कन्फर्म क्रॉस भी है, कोई कन्फर्म गब्बन भी है, कुछ क्रॉस भी है मेरा भाई इनमें। ठीक है जी। पहले सूबे वाली मौजूद है, इनमें दूसरे सूबे वाले भी मौजूद है मेरा भाई। ये आपके सामने माशाल्लाह चेक कर लें, हवाना वगैरह भी देख लें माशाल्लाह। सारी की सारी माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ें एक से बढ़कर। और इनकी इन्फॉर्मेशन आपको बताता चलूँ, इनमें सींगों वाली हैं और बगैर सींगों वाले भी मौजूद हैं। रेट मेरा भी बिल्कुल मुनासिब और जायज़ कीमत होगी इंशाल्लाह। जो भाई पहले रब्ता कर लेगा इंशाल्लाह उसी के साथ डील डन कर लूँगा मेरा भाई। मेरा व्हाट्सएप पर कॉल नंबर है 0320 09 95 349। ये मेरा व्हाट्सएप पर कॉल नंबर है, इस पर रब्ता कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इसके अलावा भी हमारे पास हर नस्ल के जानवर मौजूद होते हैं मेरा भाई। आप इंशाल्लाह जब भी आना चाहें तो फार्म का विज़िट करें, अपनी मर्ज़ी से हर नस्ल के जानवर इंशाल्लाह ख़रीदारी करें मेरा भाई। ठीक है जी। हमारे पास अबलक, मक्खी चीनी, बीतल, राजनपुरी हर नस्ल के जानवर मौजूद होते हैं। टेडी बकरियाँ, कमोरी, सिंध की नस्ल होती है वो अल्हम्दुलिल्लाह हर नस्ल के जानवर मौजूद होते हैं मेरा भाई। मेरा भाई 2 दाँत भी मौजूद हैं और 4 दाँत भी मौजूद है, 6 दाँत वाली भी बकरियाँ मौजूद है मेरा भाई। जो 6 दाँत वाली बकरियाँ वो दूसरे सूए की एक तकरीबन 3-4 ऐसी होंगी जो दूसरे सूए की है। बाकी अक्सर जो है इनमें पहले सूए वाली मौजूद है मेरा भाई बकरियाँ। ठीक है जी। सारे नकोरे खूबसूरत और बढ़ने वाली चीज़ें मेरा भाई। किसी अभी 2 दाँत भी इनमें मौजूद हैं और 4 दाँत वाले भी मौजूद है, सींगों वाले और बगैर सींगों वाले भी मौजूद है मेरा भाई। 1.5 महीने 2 महीने की कन्फर्म मेरा भाई क्रॉस है। रेट वगैरह पहले आपको बता दूं मेरा भाई, ये 18 बकरियां मेरा भाई। रेट इनका फुल और फाइनल सिर्फ़ और सिर्फ 32,000 के हिसाब से है। जो भाई पहला रब्ता कर लेगा इंशाल्लाह उसी के साथ डील डन कर लूँगा। कमी पेशी रेट में बिल्कुल नहीं होगी, ये रेट फुल और फाइनल। और मैं वैद बंदा हूँ जो कम से कम प्राइस में और रेट वीडियो के अंदर ही बता देता हूँ मेरा भाई। ठीक है जी। आपके सामने लोकेशन जो है ना मेरी डीजी खाने की है, कोई भाई आ सकता है तो मोस्ट वेलकम आके यहाँ के विज़िट करें। कार्गो मेरी पूरे पाकिस्तान में होती है। डिलीवरी चार्ज जो होते हैं 1000 रुपये फ़ी जानवर का होता है। अब जिस सिटी में रहे, पेशावर और कोयटा का 2-2 हज़ार होता है, बाकी जिस सिटी में भी आप रह रहे हैं वहाँ का हज़ार। ठीक है जी। लाहौर हो गया, कराची हो गया, जहाँ पर भी रह रहे हैं हज़ार रुपये किराया आता है मेरा भी। ठीक है जी। माशाल्लाह ये चेक करें, साल में 2 दफ़ा बच्चे देने वाली कार्गो पूरे पाकिस्तान में मौजूद है मेरा भी। और इनकी बात की जाए तो पूरे पाकिस्तान में लंदन से ये सर्वाइव करने की सलाहियत रखते, 2-2 बच्चे देने वाले और दूध भी अच्छा खासा होता है।